हाय गाइस। तो लास्ट क्लास में हमने डिस्कस किया था कार्डियक साइकिल के बारे में। और आज की क्लास में हम डिस्कस करेंगे वॉल्यूम, जो कि हार्ट से रिलेट करता है। यानी कि जब ऑरिगन में सिस्टोल होता है या डायस्टोल होता है तो कितना ब्लड का वॉल्यूम अंदर आता है, कितना बाहर जाता है, और टोटल 1 मिनट में कितना ब्लड बाहर जाता है, उसके बारे में डिस्कस करेंगे। साथ में हार्ट साउंड जो होता है उसके बारे में कुछ डिस्कस करेंगे। ठीक, तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं वॉल्यूम। वॉल्यूम रिलेटेड टू हार्ट, रिलेटेड टू हार्ट, वो वॉल्यूम जो कि हार्ट से रिलेट करते हैं। तो सबसे पहले उसमें हम बात करते हैं ईडीवी। देखिए ईडीवी क्या होता है? ईडीवी, ईडीवी का मतलब होता है एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम। एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम, इसका मीन क्या होता है कि जब वेंट्रिकल में मैक्सिमम डायस्टोल हो जाता है तो ब्लड का कितना अमाउंट दोनों वेंट्रिकल में आ रहा है। समझ लो, वेंट्रिकल में तो डायस्टोल एंड हो जाएगा, वेंट्रिकल में डायस्टोल एंड हो जाएगा, यानी कि मैक्सिमम वेंट्रिकल जितना फैल सकते हैं उतना फैल जाने के बाद उसमें ब्लड का कितना अमाउंट एग्जिस्ट करता है, कितना अमाउंट ब्लड का आता है, उसको बोलते हैं एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम। कब? जब वेंट्रिकल में क्या हो, डायस्टोल एंड हो जाएगा। यहाँ पर क्या होना, वेंट्रिकल में डायस्टोल एंड हो जाएगा तो जितना ब्लड का अमाउंट उसके अंदर फील होगा उसको बोलते हैं एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम। किसकी बात हो रही है? वेंट्रिकल की। वेंट्रिकल मैक्सिमम फैल गए, उस पर जितना ब्लड का अमाउंट भर गया उसको हम बोलेंगे एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम, जो कि होता है 120 ml। 120 ml ब्लड दोनों वेंट्रिकल में भर जाता है जब वेंट्रिकल में डायस्टोल होता है। 0.5 सेकंड के लिए होता है। कल की क्लास में हमने डिस्कस किया था कार्डियक साइकिल वाले लेक्चर में। क्लियर? अब दूसरा जो है वो है एस वी। एस वी का मतलब क्या होता है? स्ट्रोक वॉल्यूम। स्ट्रोक वॉल्यूम, देखिए स्ट्रोक वॉल्यूम क्या होता है? वो स्ट्रोक वॉल्यूम में क्या होगा, वेंट्रिकल में सिस्टोल होगा, तो वेंट्रिकल में जब सिस्टोल होगा तो वेंट्रिकल से निकलकर जो उसके चापों में ब्लड जाता है उसको हम बोलते हैं स्ट्रोक वॉल्यूम। क्या बोलते हैं उसको? स्ट्रोक वॉल्यूम बोलते हैं। यानी कि वेंट्रिकल में जब सिस्टोल हुआ, वेंट्रिकल में सिस्टोल हुआ तो उसके सिस्टोल होने से कितना ब्लड वेंट्रिकल से उसके चापों में जा रहा है उसको हम बोलते हैं स्ट्रोक वॉल्यूम। और स्ट्रोक वॉल्यूम की अमाउंट की बात करें वो होता है 70 ml। समझ लो, पहला कौन सा? एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम। वेंट्रिकल में डायस्टोल एंड हुआ, इसके बाद कितना ब्लड अंदर भरा? 120 ml। अब वेंट्रिकल में सिस्टोल हो रहा है तो वेंट्रिकल में सिस्टोल होने से जितना ब्लड उसके चापों में जा रहा है, लेफ्ट वेंट्रिकल से जा रहा है कैरोटिक सिस्टमेटिक आर्क में और राइट वेंट्रिकल से जा रहा है पल्मोनरी आर्क में, तो दोनों आर्क में, दोनों चापों में जितना ब्लड जाता है उसको हम कहते हैं स्ट्रोक वॉल्यूम, जो कि होता है 70 ml होता है। क्लियर? अब तीसरा जो है वो है ESV। तीसरा जो वॉल्यूम वो है ESV, जिसका मतलब होता है एंड सिस्टोलिक, एंड सिस्टोलिक वॉल्यूम। देखिए इसका मतलब क्या होता है? वो इसका मीन होता है कि वेंट्रिकल में सिस्टोल हो चुका है और इसके बाद भी ब्लड का कुछ अमाउंट जो होगा वेंट्रिकल में रह जाएगा, जो कि उसके चापों में नहीं जाएगा, उसको बोलते हैं एंड सिस्टोलिक वॉल्यूम। यानी कि ब्लड का कुछ अमाउंट वेंट्रिकल में सिस्टोल हुआ तो 70 ml ब्लड चला गया उसके चापों में, इसके बाद का ब्लड नहीं जा पाएगा। अब वेंट्रिकल में और ज़्यादा सिस्टोल नहीं हो पा रहा है, वेंट्रिकल और अधिक सिकुड़ नहीं पा रहे हैं। तो एंड सिस्टोलिक वॉल्यूम का मतलब क्या हुआ कि जब सिस्टोल एंड हो गया, किसमें? वेंट्रिकल में। वेंट्रिकल में सिस्टोल एंड हो गया, इसके बाद उसमें कितना अमाउंट बचा रहा जो कि उसके चापों में नहीं गया, तो कितना बच गया? 120 आया था, 70 ml चला गया, बचा कितना? 50 ml। तो ये होता है 50 ml।
समझ गए यहाँ पर। एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम क्या होता है, वेंट्रिकल में डायस्टोल एंड हुआ, कितना ब्लड अंदर भरा 120 ml। स्ट्रोक वॉल्यूम क्या होता है, वेंट्रिकल में पंप हुआ, वेंट्रिकल में कॉन्ट्रैक्ट हुआ, सिस्टोल हुआ, तो कितना ब्लड उसके चापों में गया 70 ml। फिर ESV एंड सिस्टोलिक वॉल्यूम, अब सिस्टोलिक खत्म हो चुका है, सिस्टोल और अधिक नहीं हो रहा है, तो जो ब्लड अंदर बचा हुआ वेंट्रिकल में उसको हम बोलते हैं एंड सिस्टोलिक वॉल्यूम, जो कि 70 ml। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं कार्डियक आउटपुट की। कार्डियक आउटपुट का मतलब क्या होता है, 1 मिनट में हार्ट में कितना ब्लड बाहर निकलता है, 1 मिनट में हार्ट में से कितना ब्लड बाहर निकलता है। तो अगर कार्डियक आउटपुट की हम बात करें तो कार्डियक आउटपुट जो होता है 1 मिनट में कितना ब्लड बाहर निकलता है हार्ट से, उसको हम कहते हैं कार्डियक आउटपुट। तो कार्डियक आउटपुट जो होता है अप्रॉक्सीमेट कितना होता है, 5 लीटर होता है। तो 5 लीटर जो ब्लड होता है वो हार्ट से 1 मिनट में बाहर आता है, 5 लीटर पर मिनट, उसको हम बोलते हैं कार्डियक आउटपुट। क्लियर, ये था वॉल्यूम रिलेटेड टू हार्ट। क्लियर यहाँ से। चलिए अब आगे बात करते हैं अपन नेक्स्ट हार्ट साउंड के बारे में। आगे बात करते हैं हार्ट साउंड। हार्ट साउंड तो कल के लेक्चर में देखा था कार्डियक साइकिल में 2 हार्ट साउंड थे, एक तो लब था, दूसरा डब था। तो हार्ट साउंड 2 हार्ट साउंड है, तो फर्स्ट हार्ट साउंड, दूसरा सेकंड हार्ट साउंड। हार्ट साउंड ये कब प्रोड्यूस होते हैं, उनकी इंटेंसिटी क्या होती है, उनके बारे में जिक्र करेंगे। तो हार्ट साउंड, दोनों हार्ट साउंड पढ़ते हैं अपन, एक तो फर्स्ट हार्ट साउंड, फर्स्ट हार्ट साउंड, और साथ में देख रहे हैं सेकंड हार्ट साउंड। तो सेकंड हार्ट साउंड था वो फर्स्ट हार्ट साउंड है, सेकंड हार्ट साउंड। अगर बात करते हैं फर्स्ट हार्ट साउंड की, तो फर्स्ट हार्ट साउंड कौन सा था, फर्स्ट हार्ट साउंड जो था वो था लब। फर्स्ट हार्ट साउंड कौन सा था, लब था। अब सेकंड हार्ट साउंड जो होता है वो होता है डब। ये फर्स्ट हार्ट साउंड लब और सेकंड हार्ट साउंड होता है डब होता है। ठीक है, फर्स्ट हार्ट साउंड कब होता है, ये अराइज कब होता है फर्स्ट हार्ट साउंड, जब बाइकस्पियर और ट्राइकस्पियर ये दोनों वाल्व क्या होते हैं, बंद हो जाते हैं। बाइकस्पियर और ट्राइकस्पियर वाल्व क्लोज हो जाते हैं, तब ये साउंड अराइज होता है। ये अपन हार्ट बना देते हैं। अगर हम हार्ट की बात करें तो जब बाइकस्पियर और ट्राइकस्पियर वाल्व जो होते हैं वो क्लोज हो जाते हैं, तब यह साउंड प्रोड्यूस होता है, जिसको हम बोलते हैं फर्स्ट हार्ट साउंड। ह्यूमन हार्ट हमने बना के ये, और स्ट्रक्चर की हम बात करें तो ये हो गया अपना बाइकस्पियर वाल्व और ये ट्राइकस्पियर वाल्व। ये हो गया लेफ्ट ऑरिकल, ये राइट ऑरिकल, ये राइट वेंट्रिकल और लेफ्ट वेंट्रिकल। और यहाँ पर होती है ये मसल्स, पैपिलरी मसल्स। चलिए, यहाँ पर होता है अपना डोर्सल एओर्टा, यहाँ पर होता है अपना इंफीरियर वेना केवा, यहाँ पर होती है 4 वेन होती है अलग अलग, यहाँ पर कुछ वेन्स होती है। ठीक है, यहाँ पर होती है इंफीरियर वेना केवा, इधर एक चाप आता है यहाँ पर, यहाँ से निकल कर तो पीछे की ओर डोर्सल एओर्टा खुल रहा है, एक चाप यहाँ पर होता है जो कि कहाँ से निकल रहा है, राइट वेंट्रिकल से निकल रहा है। क्लियर। अब देखो ये बाइकस्पियर ट्राइकस्पियर वाल्व है, ये वाल्व जब बंद होते हैं तब पहला हार्ट साउंड होता है। तो फर्स्ट हार्ट साउंड जनरेट कब होता है, क्लोजिंग ऑफ कस्पिड वाल्व। कस्पिड में दोनों वाल्व है ना, बाई एंड ट्राई कस्पिड वाल्व। डब हार्ट साउंड कब आता है, क्लोजिंग ऑफ सेमी वाल्व, क्लोजिंग ऑफ सेमी वाल्व, सेमी वाल्व। तो सेमी वाल्व कहाँ होते हैं, दोनों चापों में होते हैं, ये जो चाप है उसमें वाल्व होते हैं, तो ब्लड को वापस नीचे आने से रोकने के लिए वाल्व बंद हो जाते हैं। ठीक है, चलिए अब ये कब होता है, जब वेंट्रिकल में सिस्टोल होता है, तब वेंट्रिकल सिस्टोल, जब वेंट्रिकल में कॉन्ट्रैक्शन होता है तब होता है।
और ये कब होता है जब वेंट्रिकल में डायस्टोल होता है, वेंट्रिकल में डायस्टोल होता है तब सेकंड हार्ट साउंड आता है। इसमें आप देखो लब जो होता है उसकी इंटेंसिटी कम है और टाइम पीरियड ज़्यादा होता है। इंटेंसिटी कम है लब तो बोलने में समय ज़्यादा लगता है, तो इंटेंसिटी क्या हो जाती है उसकी, कम हो जाएगी। और जो टाइम पीरियड है, जो टाइम पीरियड है बोलने का जो समय वो ज़्यादा लगता है, इसलिए इंटेंसिटी उसकी कम है। डब की इंटेंसिटी ज़्यादा है, इसकी इंटेंसिटी आप देख लो ज़्यादा है, लेकिन जो टाइम पीरियड है वो कम हो जाएगा, उसका इंटेंसिटी ज़्यादा है तो टाइम पीरियड इसका कम होता है। ठीक है, अब अगर हम इंटेंसिटी में और टाइम के बीच में अगर एक ग्राफ बनाए दोनों के लिए, इंटेंसिटी और टाइम पीरियड, तो लब में कैसा ग्राफ आएगा, टाइम ज़्यादा इंटेंसिटी कम है तो ग्राफ कुछ ऐसा आएगा, टाइम ज़्यादा इंटेंसिटी कम। अगर इसका ग्राफ बनाओगे तो इसका ग्राफ कुछ ऐसा आएगा, इंटेंसिटी ज़्यादा है टाइम कम है, यहाँ पर टाइम ज़्यादा है इंटेंसिटी कम है। क्लियर, तो ये तो हो गया अपना हार्ट साउंड, फर्स्ट हार्ट साउंड एंड सेकंड हार्ट साउंड, दोनों हार्ट साउंड हमने देख लिए। क्लियर, अब हम बात करेंगे नेक्स्ट ब्लड प्रेशर के बारे में। ठीक है, फर्स्ट हार्ट साउंड सेकंड हार्ट साउंड हो गया। तो अब तक हमने पढ़ा वॉल्यूम जो कि हार्ट से रिलेटेड है, उसमें सबसे पहला जो वॉल्यूम था वो था एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम, जिसमें डायस्टोल एंड होने के बाद वेंट्रिकल में कितना ब्लड भरा जाता है वो। फिर पढ़ा हमने स्ट्रोक वॉल्यूम और फिर पढ़ा एंड सिस्टोलिक वॉल्यूम और कार्डियक आउट। फिर पढ़ा हार्ट साउंड, और हार्ट साउंड में फर्स्ट हार्ट साउंड है लब और सेकंड हार्ट साउंड है डब। इसमें फर्स्ट हार्ट साउंड कब प्रोड्यूस होता है, जब बाइक्युस्पिड ट्रैक्ट वाल्व क्लोज हो जाते हैं, और सेकंड हार्ट साउंड कब प्रोड्यूस होता है, जब सेमिनल वाल्व क्लोज होते हैं तब। तो सेमिनल वाल्व कब क्लोज होते हैं, जब वेंट्रिकल में डायस्टोल होता है, और बाइक्युस्पिड ट्रैक्ट वाल्व कब बंद होते हैं, जब वेंट्रिकल में सिस्टोल होता है वो। क्लियर, ये प्रीवियस लेक्चर में देखा था हमने, डायस्टोल सिस्टोल कार्डियक साइकिल पूरा हमने। चलिए आगे बात करते हैं। अब नेक्स्ट हम बात करने वाले ब्लड प्रेशर के बारे में। नेक्स्ट हम बात करेंगे ब्लड प्रेशर। ब्लड प्रेशर, देखो ब्लड प्रेशर क्या होता है वो, तो जो ब्लड होता है वो क्लोज्ड वेसल में फ्लो होता है, बंद वाहिनी में फ्लो होता है। तो जब ये बंद वाहिनी में, जैसे कि बंद वाहिनी है उसमें ब्लड फ्लो होता है, तो बंद वाहिनी से ब्लड गुजरेगा तो वो ब्लड जो होता है उस वाहिनी की दीवार पर एक प्रेशर डालेगा, एक दबाव के साथ, एक फ्लो के साथ टकराएगा। तो वो जब टकराता है तो वो दीवार पर एक दबाव डालता है, उसको हम कहते हैं ब्लड प्रेशर। तो डेफिनेशन क्या हो जाएगी कि रक्त द्वारा बंद वाहिनियों पर डाला गया दबाव, रक्त द्वारा बहने के दौरान, जब वो बहता है, रक्त द्वारा बहने के दौरान बंद वाहिनियों पर डाला गया दबाव, बंद वाहिनियों पर डाला गया दबाव, उसको हम कहते हैं रक्त दाब, ब्लड प्रेशर। वो एक दबाव, एक फोर्स उस पर लगा रहा है, उसको हम कहते हैं ब्लड प्रेशर। अब ब्लड प्रेशर जो होता है उसको मेजर किससे करते हैं, तो उसको मेजर किससे किया जाता है, स्फिग्मोमैनोमीटर। किससे मेजर करते हैं, स्फिग्मोमैनोमीटर, स्फिग्मोमैनोमीटर से इसको मेजर करते हैं। तो स्फिग्मोमैनोमीटर था उससे उसको मेजर किया जाता है, जो बीटी इंस्ट्रूमेंट होता है उसको हम कहते हैं स्फिग्मोमैनोमीटर। नेक्स्ट पॉइंट, इसको सबसे पहले किसने मेजर किया था, फर्स्ट मेजर्ड बाय हेल्स नाम का वैज्ञानिक था, उसने सबसे पहले इसको मेजर किया था। और किस में मेजर किया था, तो हॉर्स में, घोड़े में इसको मेजर किया था सबसे पहले। किसने किया था, हेल्स ने किया था। ठीक है, अब नेक्स्ट बात करते हैं कि नॉर्मल ब्लड प्रेशर कितना होता है, वो नॉर्मल बीपी कितना होता है, ब्लड प्रेशर। नॉर्मल जो ब्लड प्रेशर होता है वो होता है 120/80
mmHg या mmHg, ये होता है, ये प्रेशर की यूनिट है और इतना प्रेशर होता है 120/80। इसमें आप देख रहे हो दो लिमिट होती है, उसमें ये जो होती है उसको हम बोलते हैं अपर लिमिट, और ये जो होती है वो होती है अपनी लोअर लिमिट, अपर लिमिट एंड लोअर लिमिट, दो लिमिट है। उसमें से जो अपर लिमिट है ये वो रिप्रेजेंट करती है सिस्टोल को, जो हार्ट में सिस्टोल होता है उसको रिप्रेजेंट करती है ये, और ये जो होता है वो रिप्रेजेंट करती है हार्ट में डायस्टोल को, ये रिप्रेजेंट करती है हार्ट में डायस्टोल को और ये हार्ट में सिस्टोल को रिप्रेजेंट करती है। क्लियर, एक अपर लिमिट होती है, लोअर लिमिट होती है, नॉर्मल ब्लड प्रेशर का 120/80 होता है। क्लियर यहाँ पे। अब बात करते हैं फैक्टर जो कि ब्लड प्रेशर को क्या करते हैं, अफेक्ट करते हैं, ब्लड प्रेशर को अफेक्ट करने वाले फैक्टर। जब हम फैक्टर की बात करते हैं जो ब्लड प्रेशर को अफेक्ट करते हैं तो उनके जो फैक्टर होते हैं उसकी बात करें, सबसे पहला फैक्टर होता है वो है इमोशन। तो इमोशन के समय क्या होता है, ब्लड प्रेशर जो होता है वो क्या होता है, बढ़ जाता है बॉडी का। अब बहुत ज़्यादा खुश हो या बहुत ज़्यादा दुखी हो, ऐसे इमोशन जब कंडीशन आती है तो ऐसी कंडीशन में क्या होता है, बॉडी का ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है, क्योंकि बहुत ज़्यादा खुश होने पर आपका माइंड बहुत ज़्यादा एक्टिव होता है, तो बहुत ज़्यादा एनर्जी कंज्यूम होती है, तो बहुत ज़्यादा O2 यूज़ होती है, तो O2 की डिमांड बढ़ती है, तो जिसकी वजह से ब्लड उस O2 की डिमांड को पूरा करने के लिए तेज़ी से, बहुत ही रफ्तार के साथ फ्लो होता है। तो तेज़ी से फ्लो होता है तो तेज़ी से टकराता है तो ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है। क्लियर, इमोशन। इसके बाद एक्साइटमेंट। तो एक्साइटमेंट की कंडीशन में बॉडी का ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है। ऐसा क्यों होता है, आप एक्साइटमेंट होते हो तो तब भी बॉडी के अंदर क्या होती है, जो मेटाबॉलिक रिएक्शन होती है वो तेज़ी से होती है, तो मेटाबॉलिक रिएक्शन बॉडी के अंदर तेज़ी से होती है तो O2 की जो खपत है, O2 की खपत ज़्यादा होगी। जब O2 की खपत ज़्यादा होगी तो O2 की डिमांड भी तो बढ़ेगी। अब O2 की डिमांड बढ़ेगी, वो डिमांड को पूरी कौन कर रहा है, ब्लड, क्योंकि ब्लड के अंदर भी तो ऑक्सीजन है ना, हीमोग्लोबिन से कनेक्ट है जो, तो फिर ब्लड उस डिमांड को पूरा करने के लिए बहुत तेज़ी से आएगा, और तेज़ी से आएगा तो तेज़ी से टकराएगा, तो टकराएगा तो ब्लड प्रेशर बढ़ जाएगा। क्लियर, इमोशन, एक्साइटमेंट। नेक्स्ट पॉइंट है एक्सरसाइज। जब आप एक्सरसाइज करते हो तब भी ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है। इन सब का एक कॉमन रीज़न है, इन सब का कॉमन रीजन, जैसे कि इसके एक्सरसाइज के रीजन को अपन देख लेते हैं, इसके रीजन को इलाबोरेट करके देख लेते हैं। जब एक्सरसाइज करते हैं तो बॉडी में O2 का यूज़ क्या हो जाएगा, बहुत ज़्यादा हो जाएगा। आप एक्सरसाइज करते हो ना तो बॉडी में O2 का यूज़ ज़्यादा होगा, O2 का यूज़ ज़्यादा होगा तो O2 की डिमांड ज़्यादा होगी, और O2 की डिमांड ज़्यादा होगी तो क्या होगा, O2 की डिमांड ज़्यादा होने से क्या हो जाएगा, ब्लड फ्लो बढ़ जाएगा, ब्लड फ्लो, क्योंकि ब्लड तेजी के साथ आएगा ना, और ब्लड फ्लो बढ़ जाएगा तो ऑब्वियसली क्या होगा, ब्लड प्रेशर भी बढ़ जाएगा ना, क्योंकि ब्लड फ्लो बढ़ा है, ब्लड तेजी के साथ आ रहा है तो ब्लड फ्लो बढ़ा है तो ब्लड प्रेशर भी बढ़ जाएगा। तो इमोशन, एक्साइटमेंट, एक्सरसाइज, ओबेसिटी, जो मोटे लोग होते हैं उनका ब्लड प्रेशर ज़्यादा होता है सामान्य पतले इंसान की तुलना में। इसके बाद सेक्स, इसका मतलब यहाँ पर बात करें अपन जेंडर की, तो जो फीमेल होता है, फीमेल जो होता है उसका जो ब्लड प्रेशर होता है वो मेल के कंपैरिजन में थोड़ा सा कम होता है, मामूली सा। फीमेल का ब्लड प्रेशर जो होता है मेल के कंपैरिजन में थोड़ा सा कम होता है। क्लियर, सेक्स का मतलब जेंडर से यहाँ पर फीमेल का ब्लड प्रेशर मेल के ब्लड प्रेशर से कंपैरेटिव देखा जाए थोड़ा सा कम होता है। इसके बाद हम बात करेंगे बॉडी पोस्चर। नेक्स्ट पॉइंट है वो बॉडी पोस्चर। बॉडी पोस्चर, तो जब बॉडी पोस्चर की बात करते हैं तो जो मनुष्य लेटा हुआ है उसका ब्लड प्रेशर खड़े हुए मनुष्य की तुलना में कम होता है। लेटे हुए मनुष्य का ब्लड प्रेशर, लेटे हुए मनुष्य का
ब्लड प्रेशर खड़ी मनुष्य की तुलना में कम होता है, मनुष्य की तुलना में कम, लेकिन कितना, बहुत ही माइन्यूट, बहुत ही मामूली सा, बहुत ही माइन्यूट जो होता है वो बहुत ही माइन्यूट कम होता है। इसका नेक्स्ट जो है वो एज, ठीक है, एज बढ़ने से क्या हो जाता है, ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है। एज बढ़ने से जो वैसेल्स होती है उनमें संक्रामण आ जाता है, जिसकी वजह से क्या होती है, ब्लड प्रेशर जो होता है वो बढ़ जाता है। तो ये थे वो फैक्टर जो कि ब्लड प्रेशर को क्या करते हैं, प्रभावित करते हैं। ठीक है, ब्लड प्रेशर जो होता है उसको मेजर कहाँ पर करते हैं, तो आर्म में, बाजू में मेजर करते हैं, समझो, तो ब्रेकियल आर्टरी में मेजर का किसके द्वारा मेजर करते हैं, स्फिग्मोमेनोमीटर में। नापते कहाँ पर है, इसको कहाँ नापते हैं, नापते कहाँ पर है, बाजू में, वो भी कौन सी बाजू में, लेफ्ट वाली में, जो हार्ट के करीब होती है। तो बाजू में नापते हैं, लेफ्ट वाली में। कहाँ पर, उसमें किस में नापा जाता है, ब्रेकियल आर्टरी में। एक्चुअल में किस में देखा जाता है, ये ब्रेकियल आर्टरी में नापा जाता है। क्लियर, तो ये था नापा कहाँ पर जाता है ब्लड प्रेशर, उसके बारे में क्लियर यहाँ तक। तो देखिए जो ब्लड प्रेशर है उसको तो नापा कहाँ जा रहा है, ब्रेकियल आर्टरी। और नब्ज कहाँ पर चेक की जाती है, नब्ज, जो पल्स होती है, वो पल्स, जो पल्स होती है उसको चेक किया जाता है रेडियल आर्टरी में, रेडियल आर्टरी में। दोनों चीजें अलग अलग है। ब्लड प्रेशर कहाँ पर मेजर किया जाता है, ब्रेकियल आर्टरी में, और जो नब्ज चेक करते हैं वो कहाँ पर चेक करते हैं, अपन रेडियल आर्टरी में चेक करते हैं। ठीक है, रेडियल जो रेडियस होती है, ये वाली रेडियस जो बॉन्ड होती है वहाँ पर चेक करते हैं अपन रेडियल आर्टरी में, इसीलिए रेडियल आर्टरी कहते हैं, क्योंकि रेडियस वाले भाग में होती है, वहाँ पर अपन चेक करते हैं। तो ब्लड प्रेशर कहाँ मेजर होता है, ब्रेकियल आर्टरी में, और पल्स कहाँ पर चेक होती है, रेडियल आर्टरी में। क्लियर यहाँ, चलिए अब हम आगे बात करते हैं न्यूरोजेनिक हार्ट और मायोजेनिक हार्ट क्या होता है, उनमें क्या डिफरेंस है बेसिक, वो हम बात करते हैं। एक तरफ हम बात करते हैं न्यूरोजेनिक हार्ट, न्यूरोजेनिक हार्ट, और दूसरी तरफ हम बात करते हैं मायोजेनिक हार्ट, मायोजेनिक हार्ट। तो देखो न्यूरोजेनिक जो हार्ट होता है और मायोजेनिक हार्ट, इन दोनों में डिफरेंस की बात करें तो न्यूरोजेनिक हार्ट, इतना देख लो क्या वर्ड आ रहा है, न्यूरो वर्ड आ रहा है, यानी कि इसको कंट्रोल करने के लिए कौन होगा, सेंट्रल नर्वस सिस्टम। इसमें क्या होगा, मायो वर्ड आ रहा है, यानी कि मायो वर्ड किसके लिए यूज करते हैं अपन, मसल्स के लिए, मसल्स के लिए। और न्यूरो वर्ड किसके लिए यूज करते हैं अपन, न्यूरॉन के लिए, यानी कि तंत्रिकाओं के लिए। तो इसमें न्यूरोजेनिक हार्ट जो तो उसमें इम्पल्स बाहर से आते हैं, मतलब ब्रेन से इम्पल्स आते हैं नर्व के जरिए, नर्व के जरिए, न्यूरॉन के जरिए इसमें इम्पल्स आते हैं। तो इसमें क्या होते हैं, इम्पल्स जो आगे होते हैं धड़कने के लिए, इम्पल्स किसके लिए, धड़कने के लिए, यानी कि किसके लिए, बीट के लिए, बीट के लिए इम्पल्स आते हैं धड़कने के लिए, वो कहाँ से आते हैं, बाहर से आते हैं, बाहर से आते हैं, यानी कि वो ब्रेन से या किसी के द्वारा वो नर्व के जरिए आते हैं, ब्रेन में नर्व के जरिए आते हैं। इसमें क्या होते हैं, आवेग, इम्पल्स, इम्पल्स हृदय में उत्पन्न होते हैं, हृदय में उत्पन्न होते हैं। और किस प्रकार उत्पन्न होते हैं, हमने देखा था प्रीवियस लेक्चर में, उससे पहले वाला लेक्चर देखा था आई थिंक हमने, जिसमें हमने देखा था कि जो कंडक्शन पाथवे ऑफ हार्ट देखा था, उसमें हमने डिस्कस किया था कि किस प्रकार से हार्ट जो होता है वो ऐसे नोड जो होता है वो खुद इम्पल्स जनरेट करता है हार्ट के लिए। क्लियर, तो न्यूरोजेनिक में इम्पल्स बाहर से आते हैं और मायोजेनिक में इम्पल्स जो होते हैं वो हृदय के अंदर ही उत्पन्न होते हैं। इसमें इम्पल्स तंत्रिका तंत्र द्वारा क्या होते हैं, भेजे जाते हैं। इसमें इम्पल्स किसके द्वारा, तंत्रिका तंत्र के द्वारा भेजे जाते हैं, नर्वस सिस्टम के द्वारा। इम्पल्स तंत्रिका तंत्र द्वारा भेजे जाते हैं, तंत्रिका तंत्र द्वारा भेजे जाते हैं।
इसमें इम्पल्स कहाँ बनते हैं? पेशियों द्वारा, ठीक है। इसमें इम्पल्स पेशियों में उत्पन्न, पेशियों में उत्पन्न, जो कि हृदय के अंदर ही होती है। कौन सी पेशियां? कार्डियक मसल। अगर मसल्स की बात करें तो कौन सी टाइप की मसल्स होती है? कार्डियक मसल्स होती है, उनमें ही जनरेट होते हैं इम्पल्स, ठीक है। अब जो न्यूरोजेनिक जो हार्ट होता है उसको आप शरीर से बाहर निकाल दो तो ये हार्ट सर्वाइव नहीं कर पाएगा। न्यूरोजेनिक हार्ट को आप शरीर से बाहर निकाल दो तो वो सर्वाइव नहीं करेगा, यानी कि शरीर से बाहर निकालने पर जो स्पंदन है, जो बीट है, वो रुक जाएगा। शरीर से बाहर निकालने पर स्पंदन रुक जाएगा, शरीर से बाहर निकालने पर स्पंदन रुक जाएगा। स्पंदन रुक जाएगा, ठीक है। यहाँ पर क्या होगा? अगर आप हृदय को उचित पोषण और उचित वातावरण अगर प्रदान करें तो क्या होगा कि आप उसको शरीर से बाहर निकाल दें तो वो कुछ देर तक वह धड़कता रहता है। यानी कि उचित पोषण व अनुकूल परिस्थितियाँ प्रदान करने पर, उचित पोषण कंडीशन यहाँ पर, उचित पोषण व अनुकूल परिस्थिति प्रदान करने पर, कुछ देर के लिए ना, अनुकूल परिस्थिति प्रदान करने पर, अनुकूल परिस्थिति प्रदान करने पर हृदय थोड़ी देर स्पंदन करता है ना, थोड़ी देर धड़कता है, थोड़ी देर स्पंदन करेगा फॉर सम टाइम, है ना। ऐसा नहीं ज़्यादा समय तक करेगा, वो कुछ समय के लिए वो क्या करेगा? स्पंदन करता रहेगा कुछ समय के लिए, अगर उसको उचित पोषण और अनुकूल परिस्थितियाँ प्रोवाइड करवा दे तो अपन। इसके न्यूरोजेनिक हार्ट का एग्जाम्पल की बात करें तो आर्थ्रोपोडा और कुछ एनालिड जो होते हैं उनका न्यूरोजेनिक हार्ट होता है। आर्थ्रोपोडा एंड कुछ एनालिड, उनका न्यूरोजेनिक हार्ट होता है। आर्थ्रोपोडा और कुछ टाइप के एनालिड्स होते हैं, उसमें होता है। अब बात करते हैं मायोजेनिक, तो ये होता है मोलस्का और वर्टिब्रेट में, मोलस्का एंड वर्टिब्रेट। मॉलस्का और वर्टिब्रेट जो होता है उसमें कैसा होता है? मायोजेनिक हार्ट होता है, क्लियर। तो न्यूरोजेनिक हार्ट और मायोजेनिक हार्ट, न्यूरोजेनिक हार्ट जिसमें इम्पल्स बाहर से आते हैं, नर्वस सिस्टम से आते हैं। मायोजेनिक में इम्पल्स हार्ट के अंदर ही जनरेट होते हैं। इसमें इम्पल्स न्यूरॉन आते हैं, तंत्रिका तंत्र, इसमें इम्पल्स मसल्स आती है। इसमें अगर इसको शरीर से बाहर निकाल दो तो ये काम नहीं करेगा, स्पंदन रुक जाएगा। इसको शरीर से बाहर निकालकर उचित पोषण और अनुकूलित परिस्थितियाँ प्रदान करें तो कुछ समय तक वो क्या करेगा? स्पंदन करता रहेगा, क्लियर। ये था ब्लड प्रेशर के बारे में, क्लियर यहाँ पे। अब आगे अपन लास्ट फाइनल एक डिजीज पढ़ते हैं, इस्चेमिक डिजीज। वो क्या होता है उसके बारे में अपन जिक्र करते हैं, इस्चेमिक डिजीज क्या होता है। तो आज की क्लास का लास्ट टॉपिक है इस्चेमिक डिजीज। चलिए समझते हैं इस्चेमिक डिजीज क्या होता है। इस्चेमिक डिजीज, देखिए डिजीज क्या होगा। जो हमने प्रीवियस लेक्चर में कॉरोनरी सर्कुलेशन देखा था उसमें हमने देखा था कि जो हार्ट को प्योर ब्लड कौन प्रोवाइड करवाती है? हार्ट को भी तो प्योर ब्लड चाहिए, तो हार्ट को प्योर ब्लड कौन प्रोवाइड करवाती है? कॉरोनरी आर्टरी। और हार्ट का इम्प्योर ब्लड कौन ला रही है? कॉरोनरी वेन ला रही है। कॉरोनरी वर्ड ही हार्ट के लिए होता है। तो जो कॉरोनरी आर्टरी होती है, समझना ध्यान से, जो कॉरोनरी आर्टरी होती है उस कॉरोनरी आर्टरी में किसी कारणवश उस कॉरोनरी आर्टरी में क्या हो गया? ब्लॉकेज हो गया। क्या हो जाएगा? ब्लॉकेज हो गया किसी कारणवश। तो ब्लॉकेज हो जाने पर क्या होगा? ध्यान देना कि अगर व्यक्ति बहुत ज़्यादा काम कर रहा है तब क्या होगा? देखो ब्लॉकेज होने पर क्या होगा? अगर व्यक्ति, जैसे कि हम बात करते हैं यहाँ पर, ऐसे कंडीशन में क्या होगा? ये ब्लॉकेज हो गया तो ऐसे कंडीशन, कोई पर्सन है, कोई व्यक्ति है,
वो कोई व्यक्ति बहुत ज़्यादा काम कर रहा है, काम ज़्यादा कर रहा है, तो काम ज़्यादा करने की दिशा में क्या होगा, अगर वो काम ज़्यादा कर रहा है तो ऐसी दिशा में क्या होगा, O2 का यूज बढ़ेगा हार्ट में। अब O2 का यूज बढ़ेगा तो क्या होगा, O2 की डिमांड बढ़ेगी, O2 की डिमांड वो इंक्रीज होगी, O2 की डिमांड बढ़ेगी तो क्या होगा, O2 ज़्यादा आना चाहेगा, ठीक है। लेकिन ब्लॉकेज की वजह से O2 ज़्यादा आता नहीं है, इसीलिए क्या होगा, हार्ट में O2 की बहुत ज़्यादा कमी हो जाती है, O2 की कमी हो जाती है, हार्ट में ऑक्सीजन की कमी होगी, और उस स्टेज को हम बोलते हैं हाइपोक्सिया, ठीक है। और हाइपोक्सिया मतलब क्या होगा, ऑक्सीजन की कमी होगी हार्ट में। अब हाइपोक्सिया की अवस्था में क्या होगा, अगर व्यक्ति काम करना लगातार चालू रखे ऐसी दिशा में, तो उसकी फिर इस हाइपोक्सिया के कारण क्या होगा, हार्ट की जो मसल्स है, हार्ट की मसल्स में क्या होगा, पेन होना शुरू हो जाएगा, और उसको हम बोलते हैं एंजाइना पेक्टोरिस। क्या बोलते हैं, एंजाइना पेक्टोरिस, एंजाइना पेक्टोरिस, वो जो पेन होता है वो, ठीक है। अब ऐसे दिशा में इस पेन को कम कैसे किया जाए, अगर व्यक्ति काम करना बंद कर दे थोड़ी देर के लिए तो ये पेन कम हो सकता है, क्योंकि लगातार काम करता रहेगा तो वापस O2 की डिमांड बढ़ेगी और ब्लड उतना जा नहीं रहा है, तो मसल्स में पेन शुरू हो जाता है उसकी वजह से, क्योंकि हाइपोक्सिया हुआ ना, वहाँ की सेल को ऑक्सीजन मिल नहीं रहा है, तो वहाँ की सेल को ऑक्सीजन मिल नहीं रहा है, तो वहाँ की जो मसल्स है, वहाँ की मसल सेल है वो क्या करेगी, पेन करना शुरू कर देगी, और उसको बोलते हैं एंजाइना पेक्टोरिस। क्लियर। तो चलिए देखते हैं इसका ट्रीटमेंट क्या है। अगर इसकी ट्रीटमेंट की बात करते हैं, इस्चेमिक डिजीज की ट्रीटमेंट की, तो इसमें अपन इसकी ट्रीटमेंट को यहाँ पे लिख देते हैं, ट्रीटमेंट। तो इसका जो ट्रीटमेंट की हम बात करें, तो इसका जो ट्रीटमेंट है वो है CABG। CABG का मीन क्या होता है, CABG का मीन होता है कॉरोनरी आर्टरी बाईपास ग्राफ्टिंग, कॉरोनरी आर्टरी बाईपास ग्राफ्टिंग। उसमें क्या किया जाएगा कि जो आर्टरी ब्लॉकेज है, सपोज कि यहाँ पर ये आर्टरी है, ये आर्टरी है, अब उस आर्टरी में कुछ जमा हो गया, यहाँ पर ये ब्लॉकेज बन गया, हल्का कम ही ब्लड जा रहा है, ये ब्लॉकेज बन गया, तो ब्लड ज़्यादा जा नहीं रहा है। अब आप यहाँ पर क्या करेंगे, एक ये आर्टरी आ रही थी ना, ये आर्टरी आ रही है पूरी है, तो ये लोग क्या करेंगे, यहाँ से उसको काट कर एक बाईपास दे देंगे इस प्रकार से। चलिए ये बाईपास दे दिया, तो अब ब्लड कहाँ से जाएगा, यहाँ से होता हुआ ब्लड जाएगा ये, तो ब्लड एरिया में चला जाएगा। तो कॉरोनरी आर्टरी बाईपास ग्राफ्टिंग जो की जाती है उसमें जो वेन यूज की जाती है वो तो या तो वो मेमोरी जो ग्लैंड होती है उसकी वेन यूज की जाती है, या फिर वो पैरों की सेफेरस वेन यूज की जाती है। कौन सी, इंट्रा मेमोरी ग्लैंड की जो मेमोरी ग्लैंड की जो वेन होती है उसके अंदर जो वेन होती है वो यूज होती है, या फिर होती है पैरों की सेफेनस वेन। कौन सी वेन, सेफेनस वेन, सेफेनस वेन जो कहाँ पर होती है, पैर में होती है, वो यूज की जाती है, या फिर इंटर मेमोरी मेमोरी ग्लैंड है उसकी जो वेन होती है मेमोरीज वेन, इंटर मेमोरीज वेन जो होती है उसको यूज किया जाता है। क्लियर यहाँ पर। तो आज के लेक्चर में इतना ही, आगे बात करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।